ए भैया रुका। का है? अरे यार हमारे खांसी का ये दिनेश पकड़े बाटे, जानता छोड़ता ही नहीं बाटे। कौनो उपाय बता तो जो छोड़ देता ही। अच्छा, खांसी कैसे जाए? हाँ हमरे पास दवाई ब्या ओकर। बता देता भाई, हम बहुत दवाई कराए, आराम ही नहीं होता है। तू अगर यही एक पैक मार लेबा ना, खांसी चली जाए। तो आओ बताया, दारू पिए जो नहीं खांसी जाए। आहा निशान पागल, एक जब सम पियत ही ने। हमार 4 बीघा खेत चलेगा तो खांसी की बात करता है। यही पिए तो हर खांसी चली जाए ला। अब ना तोहरे खांसी आए, चला।